हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज की डेट है 25 नवंबर 2020 और करेंटली टाइम इज़ 9:28 AM। सो दोस्तों यहाँ पे आज हमारा ट्रेड कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे अगर हम यहाँ डैशबोर्ड पे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे इस पेज को हम एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। पेज को हम रिफ्रेश करें। आज नेटवर्क का बहुत ज़्यादा इशू रहा था, इसके लिए वीडियो हम बना ही नहीं पाए, लेट हो गया। सो यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो 35.57 का प्रॉफिट शो हो रहा है। अगर यहाँ पे ऑल पोजीशंस में आएंगे तो आज देखेंगे आप एक बैंक निफ्टी फ्यूचर्स का जो है पोजीशन है और एक ऑप्शन में जो कि हमने 30,100 की कॉल को बाई किया था। सो कैसे कैसे आज का ट्रेड हमने लिया है उसको अभी यहाँ पे हम एक्सप्लेन करेंगे, किस लॉजिक से हमने यहाँ पे ट्रेड लिया था। और यहाँ पे अगर ऑर्डर्स में देखेंगे तो यहाँ पे इसको थोड़ा ऊपर ले लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक जो है कॉल ऑप्शन में हमने बाई किया था और दूसरा फ्यूचर्स में हमने यहाँ पे बाई किया था। सो अब यहाँ से हम लॉजिक देखते हैं क्या था ट्रेड के पीछे का, क्यों हमने यहाँ पे ट्रेड लिया था। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आज मार्केट काफ़ी गैप अप ओपन हुआ था। यहाँ से इतना गैप अप ओपन हुआ था इस लेवल पे, कहीं पे यहाँ पे ओपन हुआ था। सो उसके बाद जैसे ओपन हुआ हमने यहाँ पे ये देखिए ये बैंक निफ्टी 30,100 की कॉल है। सो उसकी पोजीशन हमने इस पहले ही कैंडल में, पहले ही जो ग्रीन कैंडल बनी हुई है इसी में हमने एंट्री ले ली। हालांकि ये बहुत ही रिस्की है लेकिन फिर भी यहाँ पे मार्केट सेंटिमेंट्स जो थे वो पॉजिटिव थे, इसके लिए हमने यहाँ पे इस कैंडल में अपनी पोजीशन बना ली थी। सो यहाँ पे ये पहली कैंडल में हमने अपनी पोजीशन बना ली थी जिसका हमने टारगेट और स्टॉप लॉस जो है वो 100 पॉइंट के अप्रॉक्स रखा था, लेकिन एंट्री लेने के बाद लगभग हमारी एंट्री कहीं पे इधर किधर पे हुई थी। सो यहाँ से लगभग 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस मेरा बन रहा था और हमने यहाँ पे हमने लगभग 60 पॉइंट के ऊपर ही हमने यहाँ पे बुक किया था। इस कैंडल में हम एग्जिट हो गए थे ये वाली कैंडल में। क्योंकि आज बहुत ही ज़्यादा नेटवर्क का इशू हो रहा था। इधर विलेज एरिया में बहुत ही खतरनाक गड़बड़ रहता है, नेटवर्क कभी आता है कभी चला जाता है। सो इसकी वजह से आज चार्ट मूवमेंट नहीं हो रहा था नेटवर्क की वजह से। इसके लिए हमें यहाँ पे ज़बरदस्ती मजबूरी में एग्जिट होना पड़ा, अदरवाइज टारगेट हम अपना 100 पॉइंट्स रख के चल रहे थे। सो यहाँ पे इस कैंडल में हम ये आपका बैंक निफ्टी सी में हम यहाँ पे एग्जिट हो गए। उसके बाद अगर आप फ्यूचर्स की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट इतना गैप अप ओपन हुआ था। इसके बाद एक जो आप पहली कैंडल देख रहे हैं बहुत ही अच्छी बुलिश कैंडल बनी हुई है। कहीं न कहीं ये कंफर्म कर रहा था कि मार्केट आज बुलिश रहेगा, क्योंकि आज जो मार्केट सेंटिमेंट्स काफ़ी अच्छे थे। इसके लिए हम यहाँ पे वेट करने लगे मार्केट। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे निफ्टी स्पॉट का भी चार्ट लगाते हैं, बैंक निफ्टी स्पॉट का। सो यहाँ पे आप देखेंगे जो है बैंक निफ्टी का स्पॉट का चार्ट है, इस पे ये 30,000 का लेवल है। सो आज मार्केट इसके ऊपर ओपन हुआ, ऊपर जाने के बाद नीचे आया थोड़ा सा। यहाँ पे देखेंगे यहाँ से ये थोड़ा रिट्रेस हुआ और ठीक 30,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है यहीं से सपोर्ट बनाया और ऊपर जाने लगा। सो जैसे ही यहाँ पे आप देखेंगे 30,000 का इसको सपोर्ट मिला यहाँ पे। उसके बाद जब पहली कैंडल ग्रीन बनी इसका जो है अगर आप यहाँ नीचे वॉल्यूम देखेंगे तो एवरेज से भी ज़्यादा और प्रीवियस की जो रेड कैंडल है उससे भी ज़्यादा है। इसके बाद यहाँ पे हमने इस कैंडल के हाई का जैसे ही ब्रेक हुआ वहाँ पे हम एंटर हो गए अपने अपना टारगेट और स्टॉप लॉस जो है 60-80 का रख के चल रहे थे। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके हाई पे जैसे ही एंट्री हुई इसका स्टॉप लॉस हमने यहाँ नीचे रखा और यहाँ पे इस टाइम पे जैसे एंटर हुए ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ, उसके बाद चार्ट चलना ही बंद हो गया। सो यहाँ पे मुझे दिखा भी नहीं कि कब मेरा टारगेट अचीव हो गया। जैसे ही अपने आप टारगेट अचीव हो गया उसके बाद हम यहाँ पे पेज रिफ्रेश करें तो बाद में पता चला कि नहीं टारगेट अचीव हो चुका है। तो इसमें हम अपना टारगेट थोड़ा और बड़ा रखने वाले थे, लेकिन चार्ट चल ही नहीं पा रहा था। इसकी वजह से हम पहले ही हमारा जो सेलिंग का ऑर्डर था वो एग्जीक्यूट हो गया, हमारा टारगेट अचीव हो गया। सो इस पे पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार यहाँ पे।
यहाँ पे आप देखेंगे तो आज अगर फंड की बात कर ले हम तो स्टार्टिंग में हमारा फंड था 44,839 और अभी जो हो चुका है 48,397। इसको हम कॉपी करके अपने जो है ट्रेडिंग हिस्ट्री वाले एक्सेल शीट पे पेस्ट कर लेंगे। सो ये हमारी एक्सेल शीट है, इस पे हम फंड्स आफ्टर ट्रेड में यहाँ पे पेस्ट करेंगे उसको। सो आप देखेंगे यहाँ से आज हमारा 3557 का प्रॉफिट हुआ है टोटल। अब देखेंगे जैसा हम बता रहे थे कल कि जो है हमारा लगभग ब्रोकरेज इतना कटेगा, तो हमारा ब्रोकरेज 711 रुपये कटा था, तो हमारा जो लॉस टोटल मिला के हो गया था 1821 रुपये का लॉस हो गया था। तो आज हमारा लॉस जो है लगभग रिकवर हो चुका है। और दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए जब भी ट्रेड करें अपने मन को एकदम शांत रखें और हमेशा खुश रहें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।